Assalamualaikum everyone. Hope you all are fine. Today we are continuing with the same chapter, that is chapter number 13 gaseous exchange. और इस chapter में हम बहुत सारे topics regarding respiratory system in so many organisms discuss कर चुके हैं. And today we are discussing about the respiratory system in birds, that is class Aves. So let's get started. बर्ड्स की जहाँ तक बात है, बर्ड्स जो हैं वो एक्सक्लूसिवली लंग्स ब्रीदर्स हैं. बिकॉज इससे पहले अगर आपको याद हो तो हमने इससे पहले जो एग्जांपल डिस्कस की थी फ्रॉग की. फ्रॉग जो है वो बहुत तरह से रेस्पायर करता है. जैसे हमने देखा कि फ्रॉग जो है वो अपनी स्किन के थ्रू रेस्पायर करता है, लंग्स के थ्रू करता है, उसकी बकल कैविटी जो माउथ कैविटी है उसकी एक लाइनिंग होती है उसके थ्रू भी वो रेस्पायर करता है. इवन वो गिल्स के थ्रू भी रेस्पायर करता है. जब वो लार्वा स्टेज में होता है तो वो गिल्स के थ्रू रेस्पायर करता है. बट बर्ड्स की अगर हम बात करें तो बर्ड्स एक्सक्लूसिवली पल्मोनरी रेस्पिरेशन करते हैं, यानी वो सिर्फ और सिर्फ लंग्स के थ्रू ही रेस्पिरेशन करते हैं जैसे हम लोग करते हैं. इसके अलावा बर्ड्स का जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो मोस्ट एफिशिएंट फॉर्म ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम कंसिडर किया जाता है अमंग ऑल द लिविंग ऑर्गेनिज्म. इवन ह्यूमन से भी ज्यादा एफिशिएंट इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है. ठीक है. नाउ द क्वेश्चन इज दैट कि क्यों बर्ड्स को इतनी एफिशिएंट फॉर्म ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम की जरूरत है. ठीक है, लेट्स जस्ट सी दैट. अब होता यह है कि फॉर एग्जाम्पल हम लोग जो है वो फटीग फील करते हैं, हमारी बॉडी में थकावट होती है. उस थकावट की वजह क्या होती है? थकावट की वजह, इफ यू रिमेंबर, फटीग जो होता है बॉडी में, दैट इज बिकॉज ऑफ द प्रोडक्शन ऑफ लैक्टिक एसिड. और लैक्टिक एसिड क्यों प्रोड्यूस होता है? लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है ड्यूरिंग एनारोबिक रेस्पिरेशन. ठीक है. एनारोबिक रेस्पिरेशन बॉडी में क्यों होती है? क्योंकि जब बॉडी में ऑक्सीजन डिप्लीट कर जाती है तो बॉडी एरोबिक रेस्पिरेशन से एनारोबिक रेस्पिरेशन में शिफ्ट हो जाती है, ड्यूरिंग विच बॉडी ऑक्सीजन के बगैर रेस्पायर करती है, जिसकी वजह से लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है. और वो लैक्टिक एसिड हमारी बॉडी में फटीग कॉज करता है, जिसकी वजह से हम थकावट फील करते हैं. अब उस थकावट को दूर करने के लिए फिर हमारी बॉडी क्या करती है? फिर हम लोग क्या करते हैं? हम रेस्ट करते हैं. ड्यूरिंग दैट रेस्टिंग फेज हम क्या करते हैं? हम एनारोबिक रेस्पिरेशन से वापस से एरोबिक रेस्पिरेशन में शिफ्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से बॉडी की जो ऑक्सीजन डिमांड है वो पूरी होती है और लैक्टिक एसिड की फॉर्मेशन बंद हो जाती है. एंड एज ए रिजल्ट वो जो फटीग वाली स्टेट है वो खत्म हो जाती है. ठीक है. ह्यूमंस के या बाकी ऑर्गेनिजम्स के केस में ऐसा होता है. लेकिन अगर हम कंसिडर करें कि अगर बर्ड्स थक जाए तो क्या होगा? देखिए, बर्ड्स जो है, वी नो के बर्ड्स तो फ्लाई करते हैं. अब फर्ज करें कि एक बर्ड जो है वो 3 किलोमीटर की हाइट पर फ्लाई कर रहा है और वहां पर जाकर वो थक जाए. जाहिर है, इतना उसने फ्लाई किया है और वो थक जाए, तो वहां पर अब वो थक जाएगा तो वो थकने के लिए वापस उसको जमीन पर आना पड़ेगा. ठीक है. बिकॉज हम तो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स हैं, हम अगर थकेंगे तो हम तो जमीन पर ही हैं, हमें कहीं और मूव करके नहीं जाना. हम जहां पर थकेंगे वहीं पर हम रेस्ट करना शुरू कर देंगे. लेकिन अगर बर्ड्स थक जाएंगे तो उनको रेस्ट करने के लिए उनको वापस से फ्लाई डाउन करके नीचे आना पड़ेगा. ठीक है. तो अब नीचे आने के लिए अब एक ऑर्गेनिज्म ऑलरेडी फटीग हो रहा है, तो हाउ इज इट पॉसिबल फॉर दैट ऑर्गेनिज्म टू फ्लाई दैट मच हाइट और वो नीचे आए और वो रेस्ट करे? ठीक है. तो बर्ड्स के केस में उनका रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या एफिशिएंसी है? जो बर्ड्स के केस में एफिशिएंसी है वो ये है कि व्हाट इफ बर्ड फटीग ही ना करे. और बर्ड फटीग क्यों नहीं करेगा? जब उसकी बॉडी में लैक्टिक एसिड नहीं प्रोड्यूस होगा. और लैक्टिक एसिड तो तब प्रोड्यूस होता है जब बॉडी में ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी होती है. ठीक है. और जिसकी वजह से एनारोबिक रेस्पिरेशन होती है. तो बर्ड्स के केस में होता यह है कि ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी ही नहीं होती है. क्योंकि अब आप सोचो ना, जब ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी ही नहीं होगी तो बर्ड एनारोबिकली रेस्पायर भी नहीं करेगा. जब एनारोबिकली रेस्पायर ही नहीं करेगा तो लैक्टिक एसिड की फॉर्मेशन भी नहीं होगी और बर्ड फटीग फील ही नहीं करेगा. ठीक है. तो बर्ड के केस में क्या होता है? बर्ड एरोबिकली ही रेस्पायर करता है क्योंकि उसकी बॉडी में ऑक्सीजन डिप्लीट होती ही नहीं है. उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम कुछ इस तरह से बनाया गया है कि उसकी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी होती ही नहीं है. ये हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है जिसमें ऑक्सीजन डिप्लीट कर जाती है, लेकिन बर्ड के केस में ऑक्सीजन डिप्लीट नहीं करती है, जिसकी वजह से बर्ड हमेशा ऑल द टाइम एरोबिक रेस्पिरेशन, यानी मोस्ट ऑफ द टाइम वो एरोबिकली रेस्पायर ही करता है. ऐसा बहुत कम होता है कि वो एनारोबिकली रेस्पायर कर रहा हो. ठीक है. सो दैट्स द नीड, और so that's why there is a need of such efficient form of respiratory system. Now let's just see कि इसके रेस्पिरेटरी सिस्टम का स्ट्रक्चर इतना एफिशिएंट क्यों है. क्यों ऑक्सीजन जो है वो डिप्लीट, इस ऐसे रेस्पिरेटरी सिस्टम में ऑक्सीजन डिप्लीट नहीं होती है. जस्ट लुक एट देयर. बर्ड्स के जो लंग्स होते हैं, अभी हम बर्ड्स का पूरा प्रॉपर स्ट्रक्चर भी देखेंगे, लेकिन जो बर्ड्स के लंग्स होते हैं उनके अंदर एक स्पेशलाइज स्ट्रक्चर्स होते हैं जिन्हें हम कहते हैं पैराब्रोंकाई. पैराब्रोंकाई बेसिकली ट्यूब्यूलर स्ट्रक्चर्स होते हैं. अब ये जो पूरा है ये बर्ड का लंग स्ट्रक्चर है. एंड इफ यू कुड सी, देयर आर सर्टेन चैनल्स. ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर यानी चैनल लाइक स्ट्रक्चर्स आपको नजर आ रहे हैं. इन चैनल लाइक स्ट्रक्चर्स को हम कहते हैं पैराब्रोंकाई.
अब इन पैराब्रोंकाई में एयर एक तरफ से एंटर होती है और दूसरी तरफ से वो क्या करती है, वो मूव आउट हो जाती है, ठीक है। यानी फॉर एग्जाम्पल इफ दिस इज अ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, और इस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर में देयर आर टू ओपनिंग्स, ठीक है, वन ओपनिंग इज फॉर द एंट्री ऑफ द एयर एंड द अदर ओपनिंग इज फॉर द एग्जिट ऑफ दिस एयर। यानी एयर जो है वो एक ही ओपनिंग से इन और आउट मूव नहीं हो रही है, बल्कि एंट्री के लिए एक ओपनिंग है और एग्जिट करने के लिए दूसरी ओपनिंग है। दैट मीन्स कि अब जब न्यू एयर यहाँ पर वापस एंटर होगी तो वो फुली रिच्ड होगी ऑक्सीजन से, ठीक है, क्योंकि पुरानी वाली एयर कंप्लीटली लीव कर गई है। जबकि अगर आप जो दूसरे मैमल्स हैं लाइक इट्स या फ्रॉग है, उनके लंग्स में देयर इज अ स्ट्रक्चर विच इज कॉल्ड एज अल्वेओलाई। अब अल्वेओलाई इफ यू रिमेंबर, अल्वेओलाई के अंदर एक ही ओपनिंग होती है, तो इसी ओपनिंग से एयर अंदर एंटर भी होती है और इसी ओपनिंग से एयर बाहर मूव भी करती है, ठीक है। अब जब एयर एंटर होती है और वो एयर जब बाहर मूव करती है, तो इससे पहले कि वो कंप्लीटली बाहर जाए, उससे पहले ही न्यू एयर या फ्रेश एयर जो है वो अंदर एंटर हो जाती है और वो मिक्स हो जाती है उस पहले से मौजूद एयर के साथ, ठीक है। यानी फ्रेश एयर मिक्स हो जाती है ओल्ड एयर के साथ, और ओल्ड एयर क्योंकि उसके अंदर जो भी ऑक्सीजन थी वो तो इस अल्वेओलाई के थ्रू एब्जॉर्ब हो जाती है, और वो जो एयर पहले से इसके अंदर मौजूद है वो डिप्लीटेड एयर है, यानी उसके अंदर ऑक्सीजन की डिप्लीशन है, और वो मिक्स हो जाती है फ्रेश एयर के साथ। दैट मीन्स के अल्वेओलाई के केस में जो एयर अंदर आ रही है, उस इन दैट केस एयर जो है वो कंप्लीटली मूव आउट नहीं हो रही है, ठीक है। जबकि अगर आप पैराब्रोंकाई के केस में चेक करो तो यहाँ पर एयर जो एंटर हो रही है वो कंप्लीटली लीव कर रही है, फिर दूसरी एयर जो है वो इसके अंदर एंटर हो रही है और वो फिर कंप्लीटली लीव कर रही है। सो इन द केस ऑफ अल्वेओलाई देयर इज अ मिक्सचर ऑफ द फ्रेश एयर एंड द ओल्ड एयर, वेयर एज इन द केस ऑफ पैराब्रोंकाई देयर इज नो सच मिक्सचर। इसीलिए जो जो बर्ड्स के अंदर वेंटिलेशन होती है, अच्छा वेंटिलेशन इस एयर की एंट्री और एयर के एग्जिट करने को हम वेंटिलेशन कहते हैं, ठीक है। तो पैराब्रोंकाई के केस में क्योंकि कंप्लीटली एयर लीव करती है, तो इसीलिए पैराब्रोंकाई के अंदर जो वेंटिलेशन होती है दैट वेंटिलेशन इज कॉल्ड एज कंप्लीट वेंटिलेशन। जबकि जो अल्वेओलाई के केस में वेंटिलेशन हो रही है, क्योंकि कंप्लीटली एयर वेंटिलेट नहीं कर रही है, कंप्लीटली एयर मूव आउट नहीं हो रही है, तो इसीलिए इस तरह की वेंटिलेशन को हम इनकम्प्लीट वेंटिलेशन कहते हैं, ठीक है। द वेंटिलेशन इन द केस ऑफ मैमल्स एंड फ्रॉग फॉर एग्जांपल इज कॉल्ड एज इनकम्प्लीट वेंटिलेशन। जैसे ह्यूमंस में भी इनकम्प्लीट वेंटिलेशन होती है बिकॉज हमारी बॉडी में भी एयर सैक्स यानी अल्वेओलाइज होते हैं, जबकि जो बर्ड्स होते हैं उनके अंदर वेंटिलेशन कंप्लीट होती है बिकॉज एयर कंप्लीटली मूव आउट हो रही होती है इन ट्यूब्यूल्स या इन पैराब्रोंकाई के थ्रू, ठीक है। नाउ लेट्स जस्ट सी द स्ट्रक्चर ऑफ बर्ड्स रेस्पिरेटरी सिस्टम। अब बर्ड्स का अगर हम रेस्पिरेटरी सिस्टम चेक करें तो इसके अंदर आप देखो सबसे पहले तो ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कहते हैं ट्रैकिया। देन ट्रैकिया आगे जाके दो ब्रांचेस में डिवाइड होता है एंड ईच ऑफ द ब्रांच इज कॉल्ड एज ब्रोंकस, एंड वी नो कि इनका प्लूरल क्या होता है, ब्रोंकाई होता है। और ये ब्रोंकस आगे जाके ब्रांचेस में डिवाइड होता है, इन ब्रांचेस को बेसिकली हम कहते हैं पैराब्रोंकाई, ठीक है। वो जो पीछे हमने ट्यूबुलर स्ट्रक्चर चेक किए हैं वो बेसिकली इन ब्रोंकस से निकलने वाली माइन्यूट ब्रांचेस होती हैं, राइट। दीज ब्रांचेस फ्रॉम द ब्रोंकस, these are called as parabronchi, right, and each of these bronchus enter inside these lungs, inside which into the lungs they just divide into these parabronchi structures, and these parabronchi are tubular structure, ये channel like structures होते हैं, extremely thin इनका structure होता है और ये highly vascularized होती हैं। vascularized का मतलब क्या है कि ये surrounded होती हैं blood vessels से, capillaries से, और for example this is the parabronchi tube, ठीक है, it is surrounded by these blood vessels, ठीक है। और फिर blood vessels से जो है बिटवीन ब्लड वेजल एंड दिस पैराब्रोंकाई, क्योंकि पैराब्रोंकाई के अंदर एयर होती है और ब्लड के अंदर वेजल्स के अंदर ब्लड है, सो अक्रॉस दीज वेजल्स, सो इन बिटवीन दीज टू व्हाट हैपन, डिफ्यूजन होता है, यानी एयर ऑक्सीजन जो है वो पैराब्रोंकाई से किसके अंदर आती है, ब्लड के अंदर आती है, और ब्लड से जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो वापस आ जाती है पैराब्रोंकाई के अंदर, ठीक है। अच्छा, बर्ड्स के अंदर कुछ स्पेशलाइज स्ट्रक्चर्स होते हैं, वो स्पेशलाइज स्ट्रक्चर्स होते हैं दीज एयर सैक्स। इफ यू कुड सी अलोंग विद दीज लंग्स, बर्ड्स के पास कुछ स्पेशलाइज स्ट्रक्चर्स होते हैं, इन स्पेशलाइज स्ट्रक्चर्स को हम कहते हैं एयर सैक्स, ठीक है। ये बहुत सारे एयर सैक्स, लाइक फॉर एग्जांपल सम ऑफ द एयर सैक्स आर सराउंडेड बाय दीज आर सराउंडिंग दिस लंग एंड सम ऑफ द एयर सैक्स आर सराउंडिंग दिस लंग,
ठीक है, ये जो आगे वाले एयर सैक्स हैं दीज आर कॉल्ड एज एंटीरियर एयर सैक्स, और जो पीछे वाले सैक्स होते हैं उन्हें हम कहते हैं पोस्टीरियर एयर सैक्स। एयर सैक्स में और लंग्स में डिफरेंस ये होता है कि एयर सैक्स जो होते हैं दीज आर नॉन वास्कुलराइज्ड। जैसे अभी आपने देखा कि लंग्स के अंदर जो पैराब्रोंकाई हैं ये वास्कुलराइज्ड हैं, ठीक है, यानी इनके अंदर डिफ्यूजन, क्योंकि ब्लड वेजल्स हैं तो इनके अंदर डिफ्यूजन हो सकती है, यानी गैसेस एक्सचेंज होता है, गैसेस का एक्सचेंज इनके अंदर होता है। लेकिन एयर सैक्स जो होते हैं दे आर नॉन वास्कुलर, यानी इनके अंदर ब्लड वेजल्स नहीं होती हैं और ये नॉन मस्कुलर होती हैं, ठीक है। अब जब इनके अंदर वेजल्स नहीं होती हैं तो फिर इनका काम क्या होता है, क्योंकि इनके अंदर गैसेस एक्सचेंज तो नहीं हो रहा है, तो इनका एक काम तो ये होता है कि दे बेसिकली इंक्रीज द सरफेस एरिया फॉर द रेस्पिरेटरी सिस्टम ऑफ बर्ड। क्योंकि आप देखो एक बर्ड के अंदर डिपेंड करता है स्पीशी के अंदर, लेकिन ऑलमोस्ट एक बर्ड के अंदर 8 to 9 एयर सैक्स मौजूद होते हैं। ये एयर सैक्स सबसे पहले तो ये इंक्रीज करते हैं सरफेस एरिया फॉर रेस्पिरेटरी सिस्टम। इसके अलावा इनका काम होता है स्टोरेज ऑफ एयर, ठीक है, यानी एयर को स्टोर करके रखते हैं। सो दिस वाज ऑल अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम। दैट्स, लेट्स जस्ट रिकॉल इट अगेन। ट्रैकिया, देन वी हैव ब्रोंकस, ब्रोंकाई और ब्रोंकस। ब्रोंकस एंटर्स इनसाइड दीज लंग्स, लंग्स के अंदर ये ब्रोंकस जाके डिवाइड होते हैं इनटू पैराब्रोंकाई। पैराब्रोंकाई आर एक्सट्रीमली थिन स्ट्रक्चर, दीज आर द ट्यूबुलर चैनल्स एंड दे आर सराउंडेड बाय ब्लड वेजल्स, जिसके साथ जो है वो डिफ्यूजन ऑफ गैसेस होती है। और ये लंग्स जो हैं दीज आर सराउंडेड बाय दीज एडिशनल स्ट्रक्चर्स, दैट इज एयर सैक्स। रिमेंबर ये एयर सैक्स जो है वो बर्ड्स के अंदर ही होते हैं, ये स्पेशलिटी बर्ड्स की है। ओके, नाउ लेट्स जस्ट सी कि अब ये जो ब्रीदिंग का या रेस्पिरेशन का मैकेनिज्म है, दैट इज इंस्पिरेशन एंड एक्सपायरेशन का प्रोसेस होता कैसे है बर्ड्स के अंदर। फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू नो कि बर्ड जो है वो 2 दफा ब्रीथ करता है। ये बर्ड की स्पेशलिटी है कि बर्ड 2 दफा ब्रीथ करता है, यानी बर्ड जो एयर को इनहेल करता है उसको निकालने के लिए वो 2 दफा ब्रीथ करता है, ठीक है। पहली दफा जब वो ब्रीथ करता है तो एयर एंटर होती है इस ट्रैकिया, ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है ट्रैकिया, इसके थ्रू, और वो एयर सीधा जाती है किसके अंदर, पोस्टीरियर एयर सैक के अंदर, ठीक है। वी हैव 2 सैक्स एयर, बीच में लंग्स हैं, ये इंटीरियर एयर सैक है जो आगे की तरफ है और ये पोस्टीरियर एयर सैक है जो कि पीछे की तरफ है। तो एयर एंटर होके पहले आती है पोस्टीरियर एयर सैक के अंदर, ना वो इंटीरियर एयर सैक में जाती है ना ही वो लंग्स के अंदर जाती है, ठीक है। वो सीधा जाती है किसके अंदर, पोस्टीरियर एयर सैक के अंदर। आई होप यहाँ तक क्लियर है। सी, पहली दफा जब ब्रीथ किया तो एयर ट्रैकिया से होती हुई सीधा आई पोस्टीरियर एयर सैक के अंदर, और फिर पोस्टीरियर एयर सैक से वो चली गई किसके अंदर, लंग्स के अंदर, ठीक है। ये तो हुआ जब उसने पहली दफा ब्रीथ किया। अब जब वो सेकंड दफा ब्रीथ करेगी तो एयर वापस से आएगी इस पोस्टीरियर एयर सैक के अंदर, और ये जो सेकंड वाली एयर है अब वो पहले से मौजूद जो एयर थी लंग्स के अंदर जो पहली ब्रीथ से आई थी उस एयर को पुश कर देगी किसके अंदर, एंटीरियर एयर सैक के अंदर। और अब इस लंग्स के अंदर कौन सी वाली एयर मौजूद है, जो सेकंड दफा ब्रीथ की है, ठीक है। और एंटीरियर एयर सैक के अंदर जो एयर है वो वापस किस में आएगी, इस ट्रैकिया से होती हुई बॉडी से बाहर चली जाएगी, ठीक है। दिस इज हाउ इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन अकर्स। इसको थोड़ा सा और डिटेल में अगर हम देखें, जस्ट लुक एट हियर। इनहेलेशन का मतलब होता है एयर सैक्स फिल्ड विद द एयर, यानी इनहेलेशन हम कम कहेंगे जब एयर सैक्स के अंदर एयर होगी, और एक्सहेलेशन हम कहेंगे जब एयर इन एयर सैक्स को लीव करेगी, ठीक है। इनहेलेशन का मतलब है जब एयर सैक्स के अंदर एयर मौजूद है, और एक्सहेलेशन का मतलब है कि एयर सैक्स में से एयर ने लीव कर दिया, ठीक है। अब क्योंकि 2 ब्रीथ्स हैं, पहली ब्रीथ और सेकंड, फर्स्ट ब्रीथ एंड सेकंड ब्रीथ, फर्स्ट ब्रीथ की एक्सहेलेशन होगी और इनहेलेशन होगी, और सेकंड ब्रीथ की इनहेलेशन होगी और एक्सहेलेशन होगी। नाउ लेट्स जस्ट सी कि ये प्रोसेस होता कैसे। जब बर्ड पहली दफा ब्रीथ करता है, ठीक है, ये दिस नंबर 1, तो ये ट्रैकिया से होती हुई एयर कहाँ पर आई है, पोस्टीरियर एयर सैक के अंदर आई है, तो ये हुई इनहेलेशन, दिस इज फर्स्ट इनहेलेशन, ठीक है। अब एक्सहेलेशन कैसे होगी, वी नो कि एक्सहेलेशन का मतलब क्या है, एयर सैक्स में से एयर का निकलना। तो इन दिस केस जो एयर थी वो किसके अंदर आ गई, किसके अंदर आ गई है, लंग्स के अंदर आ गई है, तो ये हो गई है एक्सहेलेशन, ठीक है। अब जब सेकेंड दफा ब्रीथ करेगा ये बर्ड, तो वो एयर जो है जब सेकेंड दफा ब्रीथ करेगा तो क्या होगा कि एयर जो है वो इस पोस्टीरियर एयर सैक में एंटर हो जाएगी, और जो एयर लंग्स में थी वो चली जाएगी किसके अंदर, एंटीरियर एयर सैक के अंदर, ठीक है। और फोर्थ, और फिर वो जो एंटीरियर एयर सैक के अंदर जो पहले से मौजूद एयर थी वो कहाँ चली जाएगी, बॉडी से बाहर चली जाएगी। सो दिस इज हाउ बर्ड यूज टू इनहेल इट्स एयर एंड एक्सहेल इट्स एयर. Okay, this was all about the respiratory system in birds. I hope the topic is clear. Thank you so much. Allah Hafiz.